जिले के तरैया प्रखंड के पोखरेड़ा से पानापुर प्रखंड के फकुली तक जाने वाला पोखरेड़ा फकुली मुख्य पथ बाढ़ के पानी के तेज कटाव के कारण क्षतिग्रस्त हो गया है। लेकिन पानी उतरने के 3 महीने बाद भी सड़क की मरम्मत नहीं होने के कारण उक्त मार्ग पर आवागमन बंद है एवं ग्रामीणों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ज्ञातव्य हो कि पोखरेड़ा बैजनाथ सिंह के घर से फकुली गाँव होते हुए तरैया पानापुर मुख्य पथ NH 104 तक पहुंचने वाली सड़क का निर्माण इसी वर्ष हुआ था, लेकिन घटिया निर्माण की वजह से बाढ़ के पानी के कारण यह सड़क पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुकी है। हालांकि सड़क में कटाव सिर्फ एक जगह लगभग 50 मीटर की दूरी में हुआ है, लेकिन घटिया निर्माण सामग्रियों के प्रयोग होने की वजह से पूरी लंबाई में यह सड़क कई जगह क्षतिग्रस्त हो चुकी है। स्थानीय ग्रामीणों ने बताया कि बाढ़ का पानी उतरने के बाद अभी तक किसी भी विभागीय व्यक्ति द्वारा इस सड़क की सुध नहीं ली गई है। मरम्मत के लिए कोई पहल भी नहीं की गई है। DLM TV के लिए तरैया से NK नवल की रिपोर्ट।